बैग पिक पॉकेटर ने चुरा लिया, टिकट मोबाइल सब चोरी हो गया। अरे इतनी दूर से इतनी मेहनत करके आया हूँ, तो आई लव यू कहने की बजाय पिक पॉकेटर ने मेरा पर्स मोबाइल चोरी कर लिया बोल रही हो? शरद, I love you शरद, I love you। स्वाति, मैं भी तुम्हारे बिना नहीं जी सकता स्वाति। I love you का जवाब नहीं दोगे? हाँ? अभी मूड नहीं है, शादी होने के बाद कहूँगा।